already started the bronchial asthma. We discussed the pathophysiology. Last lecture में हम लोगों ने bronchial asthma start किया था, pathophysiology discuss की थी कि exactly asthma में complication और क्या problem होते हैं. Normally two types के asthma हम लोगों ने discuss किया था. कि first one is extensive asthma और intensive. Extensive इसमें self indicate any foreign material, any antigen whenever is inside in your body. So what will happen? It will be responsible for the degranulation of mast cell and release of mediator. Various mediators is there which lead to certain type of complication like bronchial, difficulty in breathing. Okay. नेक्स्ट है इंटेंसिव अस्थमा में हम लोगों ने डिस्कस किया था. वो डिस्कस में क्लासिफिकेशन, डिफरेंट क्लासिफिकेशन हम लोगों ने डिस्कस किया था. और उसके पहले हम लोगों ने सिम्पथोमाइमेटिक ड्रग डिस्कस किया था. सिम्पथोमाइमेटिक ड्रग में ये देखा था कि हम लोगों ने उसका मेन कॉम्प्लिकेशन क्या होता है कि कार्डियक साइड इफेक्ट ज्यादा होते हैं. इसलिए जो बीटा टू some selected drug है वो जैसे एड्रेनालिन है, एसोप्रिनालिन वी आर नॉट यूज एक्सटेंसिवली. हम लोग इतना यूज नहीं कर पाते हैं अदर ड्रग के कंपैरिजन में क्योंकि उनके कार्डियक साइड इफेक्ट ज्यादा होते हैं. इसलिए हम लोग अदर ड्रग यूज करते हैं. नाउ नेक्स्ट जो कैटेगरी है जो अस्थमा में और सीओपीडी में यूज होती है दैट इज थियोमा, दैट इज मिथाइलजैनिन. मिथाइलजैनिन इज एक्सटेंसिवली यूज्ड इन अस्थमा बट restricted in COPD and nowadays in asthma. Nowadays restriction use of these drug is there, but this drug is very extensively or effectively used in asthma. Now next important thing regarding this three type of methylxanthine derivatives is there. First one is theophylline, theobromine and caffeine is there. These are the methylxanthine derivative or methylxanthine drug compound. Now let me discuss pharmacological action. Pharmacological action हम लोग डिस्कस करेंगे कि इनकी pharmacological actions क्या होती है methylxanthine की या फिर caffeine और theophylline. Okay, so normally these the methylxanthine, caffeine और theophylline normally CNS stimulate. ये जो ड्रग है आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं, मेनली अफेक्ट ऑन योर हायर सेंटर. ये जो क्या करते हैं आपके मेन हायर सेंटर जो होते हैं ब्रेन में, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे जो हायर सेंटर होते हैं उन पे अफेक्ट करते हैं, उनको स्टिमुलेट करते हैं. ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफ यू सी द कैफीन, कैफीन का आप लोगों ने 150 से 250 mg डोज यूटिलाइज किया तो इट विल बी प्रोड्यूस सेंस ऑफ वेलबीइंग. कि अगर कैफीन का डोज लेते हो आप लोग 150 से 250 mg का, तो क्या सबसे पहले इफेक्ट क्या देखने को मिलेगा? सेंस ऑफ वेलबीइंग. मतलब क्या होता है आपको एक अच्छा जब आप जब टी और कॉफी लेते हो, whenever you are utilizing tea or coffee, तो it consists of caffeine. तो आपको क्या लगता है? सेंस ऑफ वेलबीइंग को देख आपको एक गुड इफेक्ट मिलता है. सेंस ऑफ वेलबीइंग इज देयर, अलर्टनेस इज देयर. आप थोड़ा सा अलर्ट हो जाते हो whenever you are taking the caffeine, you feel alertness is there. Bits of boredom means आपको जो बोर फील होता है, that boring thing has been overcome whenever you are taking caffeine. जब भी आप कैफीन लेते हो तो आपको साथ सेंस ऑफ वेलबीइंग, आपको एक अच्छा फील होता है, गुड फील होता है ना, होता है कि नहीं? इस तरह से कोई अच्छी फीलिंग आती है. इवन आपका अपना जो अलर्टनेस होता है वो एक्टिव हो जाता है, आप अलर्ट हो जाते हो. आपको जो बोरिंग फील होता है, फीलिंग ऑफ बोरिंग थिंग व्हिच हैज बीन ओवरकम, एंड व्हाटएवर द फटीग, आपको जो थकावट होती है, फटीग होता है, दैट इज आल्सो ओवरकम व्हेनेवर यू आर टेकिंग द कैफीन. कैफीन लेने के बाद इवन योर थिंकिंग इज वेरी क्लियर. समझ में आ रहा है? आप एक कप ऑफ कॉफी लेने के कॉफी में अल्टीमेटली कैफीन होता है. तो कैफीन लेने के बाद क्या होता है कि आपको जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट होते हैं, और ये हायर सेंटर जो होते हैं आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम मेनली उनको अफेक्ट करते हैं, उनको स्टिमुलेट करते हैं. तो व्हेनेवर यू आर टेकिंग द कैफीन, जब भी आप कैफीन लेते हो, इवन 150 से 250 mg, एक स्मॉल डोज में आप 150 से 250 mg में कैफीन लेते हो, तो सबसे पहले क्या फील होता है? सेंस ऑफ वेलबीइंग, एक अच्छा फील होता है आपको, अलर्टनेस, आप अलर्ट हो जाते हो. आपको जो बोरिंग फीलिंग होती है, बिट्स ऑफ बोरिंग, जब बोरिंग फीलिंग इट विल बी ओवरकम. इवन फटीग, अगर आप थके हुए हो तो वो थकावट की आपकी दूर हो जाती है और आपकी थिंकिंग बिकम वेरी क्लियर. ओके, इट आल्सो इंक्रीजिंग द परफॉर्मेंस एंड मोटर एक्टिविटी. आपका जो परफॉर्मेंस है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोलिए, आपका फिजिकल वर्क बोलो, आपका मोटर और परफॉर्मेंस दोनों एक्टिविटी इंप्रूव हो जाती है, दोनों चीजें इंप्रूव हो जाती है. तो आप कैफीन लेने के बाद जो आप कैफीन, आप अगर सपोज आप पढ़ रहे हो, आप रीडिंग कर रहे हो, कंटिन्यूअसली कर रहे हो, व्हेन यू आर टेकिंग द कप ऑफ टी, तो आपको इंटरेस्ट आता है पढ़ने में. क्यों? क्योंकि आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट होता है, आपका परफॉर्मेंस को स्टिमुलेट करता है. क्या फिर आपकी मोटर एक्टिविटी, इवन आपकी फिजिकल एक्टिविटी भी अल्टर होती है, और आपकी फिजिकल एक्टिविटी अल्टर होती है तो आपको जो काम करने का जो चीज वो है ज्यादा बढ़ जाता है. समझ में आ रहा है? सो कैफीन से या फिर थियोफाइलिन से क्या होगा? मेनली कैफीन से मेन सी
अगर आप कंपेयर करते हो थियोफाइलिन और कैफीन, तो कैफीन इज मेनली एक्ट इट इज अ पोटेंट ड्रग ऑन योर सेंट्रल नर्वस सिस्टम। अगर आप सेंट्रल नर्वस सिस्टम के कंसीडर करते हो तो कैफीन जो ड्रग होता है मेनली आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट करता है। और इफ यू आर टेकिंग द हायर डोज तो कैफीन इज मोर एक्टिव देन थियोफाइलिन। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम कंसीडर करते हो तो जो कैफीन है मोर एक्टिव है देन थियोफाइलिन। गॉट इट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफ यू आर यूजिंग हायर डोज, अगर आप कैफीन या थियोफाइलिन का हायर डोज यूज करते हो तो उससे क्या होता है, नर्वसनेस। सबसे पहले क्या होता है, नर्वसनेस इज देयर, रेस्टलेसनेस इज देयर, इवन पैनिक, इंसोम्निया, एक्साइटमेंट इज देयर। आप हायर डोज में ले लेते हो, जैसे कप ऑफ टी ज्यादा लेनी आपने दिन में कैफीन का, तो कैफीन का ओवरडोज से क्या होता है, हायर डोज से नर्वसनेस फील होती है, रेस्टलेसनेस, बेचैनी सी होती रहती है, एक पैनिक रहता है, टेंशन रहता है, इंसोम्निया मतलब आपकी जो स्लीप डिस्टर्ब हो जाती है, इवन एक्साइटमेंट इज देयर। हायर डोज, जब आप कैफीन का हायर डोज लेते हो और ज्यादा हायर डोज लेते हो, हायर डोज लेने के बाद स्टिल हायर डोज इफ यू आर यूजिंग, सो ट्रेमर इज देयर, आपको ट्रेमर आएंगे, ट्रेमर के बाद डेलिरियम इज देयर और कन्वर्जन। ओके, सो तो डोज डिपेंडेंट मैनर में ये इफेक्ट देते हैं कि कम डोज पे अच्छा इफेक्ट देता है, जैसे जैसे डोज बढ़ाते हो आप लोग नर्वसनेस, रेस्टलेसनेस और डिस्टर्बेंस इन योर सेंट्रल नर्वस सिस्टम। Got it? So caffeine is more potent as compared to theophylline in as far as your central nervous system is concerned. तो कैफीन का जो इफेक्ट होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ज्यादा होता है as compared to theophylline. Okay, now next thing is that this thing we discussed, that is the action of caffeine or theophylline on your central nervous system. ये जो भी डिस्कस किया हम लोग, ये आप सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। नाउ नेक्स्ट सेक्शन इज action of caffeine and theophylline on your cardiovascular system. Cardiovascular system में exactly caffeine और theophylline या methyl का इफेक्ट क्या होता है? So normally these drugs directly stimulate your heart. ये जो ड्रग है, कैफीन बोलो, methyl बोलो, it directly stimulate your heart को directly stimulate करती है, as well as it will increasing the force of contraction of your myocardial muscle. ये क्या करता है? Force of contraction of your myocardial muscle. Why so? Because it will increasing it will responsible for releasing of calcium, more and more calcium. जब आप कैफीन या मिथाइल जेनेटिक डेरिवेटिव यूटिलाइज करते हो तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम का ज्यादा रिलीज होता है, और कैल्शियम का ज्यादा रिलीज होगा तो अल्टीमेटली आपका फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज होगा। समझ में आ रहा है? तो ये जो ड्रग डायरेक्टली स्टिमुलेट करके आपको हार्ट को, एज वेल एज दिस ड्रग इज मेनली इंक्रीजेस इन द फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ योर मायोकार्डियल मसल। जो आपके मायोकार्डियल मसल्स होते हैं उनका फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज करता है, और अगर मायोकार्डियल मसल्स का फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज होगा तो अल्टीमेटली आपका हार्ट स्टिमुलेट होगा और हार्ट रेट एज वेल एज सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कैफीन, अगर आप कैफीन का यूटिलाइज करने लगे या फिर आप थियोफाइलिन का, तो योर हार्ट रेट इज इंक्रीजेस बाय डायरेक्ट एक्शन। हार्ट रेट इंक्रीज होता है डायरेक्ट एक्शन। डायरेक्ट एक्शन कौन सी है? एक तो डायरेक्ट स्टिमुलेशन होता है और इंक्रीजिंग द फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, और इट आल्सो डिक्रीजेस योर हार्ट रेट। हार्ट रेट को कैफीन देखो, अगर आप कंसीडर करते हो थियोफाइलिन नॉर्मली इंक्रीजेस रिस्पांसिबल फॉर टैकीकार्डिया। थियोफाइलिन किसके लिए रिस्पांसिबल होता है? टैकीकार्डिया। कैफीन होता है लोअर योर हार्ट रेट। नॉर्मली हार्ट रेट क्यों रिड्यूस होता है? बिकॉज़ इट आल्सो स्टिमुलेट योर वैगस सिस्टम। जो वैगस सिस्टम होती है, वैगस सिस्टम से क्या होता है कि जो अगर वैगस सिस्टम एक्टिवेट होती है, वैगल स्टिमुलेशन हो रहा है, तो वैगल स्टिमुलेशन से क्या होगा? एसिटाइल कोलिन का रिलीज होगा। तो एसिटाइल कोलिन के रिलीज से आपका हार्ट रेट रिड्यूस होगा। पहले क्या होता है कि आपका हार्ट रेट इंक्रीज होता है, वो किसकी वजह से होता है? डायरेक्ट एक्शन। लेकिन इसका हार्ट रेट रिड्यूस भी होता है, किसकी वजह से होता है? वेगल स्टिमुलेशन। वेगल स्टिमुलेशन मतलब क्या होता है कि एसिटाइल कोलिन का रिलीज होता है, और एसिटाइल कोलिन इज रिस्पांसिबल फॉर reducing your heart rate. So trachycardia, थियोफाइलिन जो है, थियोफाइलिन is normally responsible for trachycardia. अगर आप ट्रैकीकार्डिया थियोफाइलिन देखते हो तो ट्रैकीकार्डिया थियोफाइलिन क्या करता है? अगर थियोफाइलिन यूज कर रहे हो आप लोग तो थियोफाइलिन से ट्रैकीकार्डिया होगा, और कैफीन से क्या होगा? हार्ट रेट होगा। व्हाई इज सो? क्योंकि थियोफाइलिन डायरेक्ट स्टिमुलेट कर रहा है और कैफीन क्या कर रहा है? वेगल स्टिमुलेशन। समझ में आ रहा है? तो ये हार्ट रेट किससे कौन से ड्रग की वजह से
इंक्रीज हो रहा है, हार्ट रेट ब्रैकिकार्डिया किसकी वजह से इंक्रीज हो रहा है, थियोफाइलिन ब्रैकिकार्डिया के लिए ब्रैकिकार्डिया के लिए रिस्पांसिबल है। व्हाई इट इज सो, बिकॉज ऑफ डायरेक्ट एक्शन और कैफीन रिड्यूसेस योर हार्ट रेट। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, if you are utilizing caffeine or this drug or methylxanthine, normally your cardiac output और cardiac work is increasing। ये cardiac output क्यों increase हो रहा है, because of increasing the force of cardiac muscle। ये ड्रग जो भी है, थियोफाइलिन बोलो या कैफीन बोलो, ये कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज करती है। कार्डियक आउटपुट कैसे इंक्रीज हो रहा है, सिंपली आपका जो फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन है मायोकार्डियल मसल्स का, तो अगर फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज होगा अल्टीमेटली आपका कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होगा, और कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होगा तो आपका कार्डियक वर्क भी इंक्रीज होगा। तो ये जो ड्रग है कार्डियक वर्क और कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज करती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अगर हायर डोज, इफ यू आर यूजिंग इन हायर डोज, अगर हायर डोज का यूटिलाइजेशन करोगे आप कैफीन या फिर अदर ड्रग का, सो चांसेस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ अरेथमिया का होगा। इवन इफ यू आर यूजिंग 9 कप ऑफ कॉफी, अगर आप दिन में 9 से ज्यादा कप ऑफ कॉफी यूटिलाइज करोगे तो आपका हार्ट रेट अरेथमिया बढ़ जाएगा। मॉडरेट डोज डजंट अफेक्ट ऑन योर हार्ट रेट, बट हायर डोज अगर आप 9 कप ऑफ कॉफी, अगर एक दिन में आप 9 कप कॉफी का यूटिलाइज करोगे तो क्या होगा, उससे आपका अरेथमिया डेवलप होगा। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, एक्शन ऑन योर वेसल्स आर सिस्टेमिक वेसल्स आर गेट डायलेटेड। आपका जो सिस्टेमिक वेसल्स होता है उनको कैफीन क्या करता है, डायलेट करता है एज वेल एज कोरोनरी वेसल्स, आपकी जो कोरोनरी वेसल्स है उनको भी डायलेट करता है। तो जितने भी वेसल्स है, मोस्ट ऑफ द वेसल्स ऑफ योर बॉडी, कैफीन बोलो या थियोफाइलिन बोलो, ये वेसल्स को डायलेट करते हैं। समझ में आ रहा है, ये जो ड्रग है कैफीन या मिथाइलxanthine नॉर्मली इज रिस्पांसिबल फॉर डायलेशन ऑफ ऑल टाइप ऑफ योर वेसल्स, इवन कोरोनरी वेसल। आपका जो कोरोनरी वेसल है उसको भी डायलेट करता है, सभी को डायलेट करता है। ओनली क्रैनियल जो वेसल्स होते हैं, आपकी जो क्रैनियल वेसल्स है उसको कंस्ट्रिक्ट करते हैं कैफीन, इसलिए दैट्स व्हाई कैफीन इज इफेक्टिव इन माइग्रेन। समझ में आ रहा है, लोग कैफीन को माइग्रेन में प्रेफर करते हैं। क्यों प्रेफर करते हैं, क्योंकि जो क्रैनियल वेसल्स है उसको कंस्ट्रिक्ट करता है। समझ में आ रहा है, कैफीन बोलो या मिथाइलxanthine बोलो, ये सभी जो चीजें वो क्या करती है, वेसल्स को डायलेट करती है। अब वेसल्स डायलेट होगा तो अल्टीमेटली आपका ब्लड प्रेशर रिड्यूस होगा। समझ में आ रहा है, नॉर्मली सभी चीजें वेसल्स को डायलेट करती है, और इवन आपके कोरोनरी वेसल्स जो आपकी कोरोनरी आर्टरीज है उनको भी डायलेट करती है, लेकिन इसको कंस्ट्रिक्ट करती है आपके जो क्रैनियल वेसल्स है, और क्रैनियल वेसल्स को कंस्ट्रिक्ट करने की वजह से दिस ड्रग इज इफेक्टिव इन माइग्रेन। इसलिए हम इसको किसमें यूज कर सकते हैं, देखो माइग्रेन में नॉर्मली कैफीन देते हैं। आप अगर देखोगे किसी को माइग्रेन का प्रॉब्लम होगा तो माइग्रेन में आप कैफीन का यूटिलाइज ज्यादा करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि वो क्रैनियल वेसल्स को कंस्ट्रिक्ट करती है। ओके, दैट्स व्हाई इट इज इफेक्टिव इन द मैनेजमेंट ऑफ माइग्रेन। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफेक्ट ऑन योर ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर इज वेरिएबल इफेक्ट ऑन योर ब्लड प्रेशर। इफेक्ट वेरी होता है ब्लड प्रेशर पे। कैसे होता है कि ऑटोमेटिक कैफीन और अदर ड्रग जो है थियोफाइलिन मिथाइलxanthine नॉर्मली स्टिमुलेट योर वासोमोटर सेंटर, ये वासोमोटर सेंटर को स्टिमुलेट करता है, एज वेल एज इट स्टिमुलेट योर डायरेक्ट स्टिमुलेशन। थ्रू द डायरेक्ट स्टिमुलेशन योर ब्लड प्रेशर इज इंक्रीज। आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है, कैसे इंक्रीज होता है, ये वासोमोटर सेंटर को इंक्रीज करता है, सेंटर को स्टिमुलेट करता है और डायरेक्ट स्टिमुलेशन करता है। ये दोनों स्टिमुलेशन की वजह से क्या होता है, ब्लड प्रेशर इज इंक्रीजेस। इट आल्सो अफेक्ट ऑन योर वैगल स्टिमुलेशन, ये वैगल सिस्टम को भी स्टिमुलेट करता है और वैसा डायलेशन करता है, डायरेक्ट वैसा डायलेशन। इसकी वजह से क्या होता है, ब्लड प्रेशर रिड्यूस होता है। ये दोनों इफेक्ट शो करता है। इंक्रीज कैसे करता है, वासोमोटर सेंटर को स्टिमुलेट कर रहा है और डायरेक्ट स्टिमुलेशन कर रहा है आपके हार्ट को, तो डायरेक्ट स्टिमुलेशन करने की वजह से आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। ये वैगल स्टिमुलेशन भी करता है और वैसोडाइलेशन देखा हम लोगों ने, तो वैसोडाइलेशन की वजह से क्या होता है, ब्लड प्रेशर इज रिड्यूस्ड। जो ओवरऑल इफेक्ट है इसका ब्लड प्रेशर पे, ओवरऑल इफेक्ट क्या है, आपका सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है और डायस्टोलिक इंक्रीज होता है। समझ में आ रहा है, तो दोनों इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, लेकिन ओवरऑल इफेक्ट क्या है, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर डिक्रीज होगा। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है क्या? नॉर्मली इट शोज बोथ इफेक्ट, बट ओवरऑल इफेक्ट ऑफ
दिस मिथाइलसैंथिन और कैफीन overall effect is systolic blood pressure is increases or diastolic blood pressure reduces. Okay, now next important thing, action on your smooth muscles. Okay, next action है pharmacological action of मिथाइलसैंथिन on your smooth muscles. So all smooth muscles are get dilated. जो जितने भी स्मूथ मसल्स है स्मूथ मसल आप गेट डायलेटेड व्हेनेवर यू आर यूजिंग मिथाइलसैंथिन कंपाउंड आप जब यूटिलाइज कर रहे होंगे तो उससे क्या होंगे स्मूथ मसल डायलेट। और स्मूथ मसल कहाँ होते हैं मेनली लंग्स पे। अभी हम लोग लंग्स मतलब अस्थमा देख रहे हैं तो दैट्स व्हाई इट इज वेरी इफेक्टिव इन अस्थमा। इसलिए इसमें इफेक्टिव है अस्थमा में क्योंकि आपके स्मूथ मसल कहाँ होते हैं लंग्स में होते हैं और वो स्मूथ मसल अगर डायलेट होते हैं तो व्हाट विल हैपन योर रेस्पिरेशन बिकम वेरी इजी। समझ में आ रहा है? अगर अस्थमा में क्या आपका अस्थमा में नॉर्मली प्रॉब्लम क्या होता है कि जो आपके स्मूथ मसल्स होते हैं तो यहाँ पे एक इन्फ्लेमेशन आ जाता है म्यूकस प्रोडक्शन आ जाता है और इससे टोटली गेट ब्लॉक। तो ये क्या करता है वेसल्स को आपके ब्रांकियल स्मूथ मसल्स को डायलेट करता है। अब ये डायलेट होगा तो क्या होगा रेस्पिरेशन बिकम वेरी इजी फॉर अस्थमेटिक पर्सन। नॉर्मली क्या होता है स्मूथ मसल्स में इन्फ्लेमेशन आ जाती है इन अस्थमा व्हाट विल हैपन smooth muscle is get inflamed even mucus secretion is increases और deposition of mucus बहुत सारे ब्लॉकिंग ऑफ mucus बहुत सारी चीजें होती है जिससे आपका जो एयर ट्यूब है ब्लॉक हो जाता है। तो दैट्स व्हाई डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग इज देयर। तो ये ड्रग क्या करता है स्मूथ मसल्स को स्पेशली थियोफाइलिन एज कंपेयर टू कैफीन। देखो यहाँ पर सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे कैफीन पोटेंट है कैफीन मेनली स्टिमुलेट करता है तो और यहाँ पर रेस्पिरेटरी सेंटर में थियोफाइलिन मेनली डायलेट करता है आपके स्मूथ मसल्स। समझ में आ रहा है क्या? तो डायलेशन हो रहा है अगर आपके स्मूथ मसल्स का तो व्हाट विल हैपन अल्टीमेटली अफेक्ट ऑन योर रेस्पिरेशन। सो इवन दिस ड्रग इज थियोफाइलिन इज मोर पोटेंट वैसोडाइलेटर एज कंपेयर टू कैफीन। जो थियोफाइलिन है मोस्ट पोटेंट वैसोडाइलेटर एज कंपेयर टू कैफीन एंड दिस ड्रग आल्सो इंक्रीजिंग द वाइटल कैपेसिटी। ओके, तो एक्शन ऑफ स्मूथ मसल्स में क्या है योर स्मूथ मसल्स गेट डायलेटेड। जितने भी स्मूथ मसल्स है उसको डायलेट करता है स्पेशली आपके ब्रोंकियल मसल्स। जो आपके ब्रोंकियल मसल्स होते हैं उनको डायलेट करता है। अगर डायलेशन होगा सपोज ब्रोंकियल मसल्स में तो अल्टीमेटली योर रेस्पिरेशन बिकम इजी आपकी रेस्पिरेशन इजी हो जाएंगी पार। और ये जो थियोफाइलिन है मेनली वैसो आपके स्मूथ मसल्स को डायलेट करते हैं एज कंपेयर टू कैफीन। ओके, एंड दिस ड्रग इज इंक्रीजिंग द वाइटल कैपेसिटी। क्या इफेक्ट होता है व्हेनेवर यू आर यूजिंग कैफीन और थियोफाइलिन। जब अगर आप कैफीन और थियोफाइलिन का यूटिलाइज करते हो तो एक्सैक्टली किडनी पर क्या इफेक्ट होता है? So normally caffeine or theophylline is responsible for mild diabetes. It shows the mild diabetic effect. Diabetic already aware what do you mean by diabetic. So it shows the mild diabetic effect. Normally what it will do is inhibit the reabsorption of sodium and water. जो आपकी किडनी से reabsorption inhibit करता है किसका सोडियम और वाटर। अगर ये सिंगल reabsorption inhibit होगा अल्टीमेटली आपका यूरिन फॉर्मेशन आपका यूरिन का आउटपुट इंक्रीज होगा ना। Normally ये क्या करता है show the mild diabetic effect it inhibit the reabsorption of सोडियम एंड वाटर। सोडियम और वाटर का रीअब्सॉर्प्शन को इनहिबिट करता है जिससे आपका यूरिन का आउटपुट ज्यादा होता है। इट आल्सो इंक्रीजिंग द रीनल ब्लड फ्लो। तो जब रीनल ब्लड फ्लो ज्यादा होता है तो यूरिन फॉर्मेशन ज्यादा होता है। ज्यादा अमाउंट में अगर रीनल ब्लड फ्लो ज्यादा हो गया तो उसकी वजह से क्या करता है आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। गॉट इट? तो ये जो कैफीन है थियोफाइलिन है नॉर्मली शोज द माइल्ड डायबिटिक इफेक्ट। ये माइल्ड डायबिटिक इफेक्ट करते हैं। कैसे माइल्ड डायबिटिक इफेक्ट करते हैं कि इनहिबिट करता है रीअब्सॉर्प्शन का और डिक्रीज करता है रीअब्सॉर्प्शन को सोडियम और वाटर। और अगर इनका रीअब्सॉर्प्शन डिक्रीज हो गया तो अल्टीमेटली आपका यूरिन आउटपुट इंक्रीज होगा। ये रीनल ब्लड फ्लो को भी इंक्रीज करता है जिसकी वजह से आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट इंक्रीज होगा। ओके, सो दिस इज द इफेक्ट ऑफ कैफीन और थियोफाइलिन ऑन किडनी पे इस तरह से इफेक्ट होता है। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इफेक्ट ऑफ कैफीन और थियोफाइलिन और मिथाइलसैंथिन और स्केलेटल मसल। एक्चुअली स्केलेटल मसल का क्या होता है इट इंक्रीजिंग द कॉन्ट्रैक्टिलिटी पावर ऑफ मसल। ये क्या करता है जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी पावर है मसल्स की ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट करेगा और कॉन्ट्रैक्ट ज्यादा करेगा तो आपका मस्कुलर जो वर्क है वर्किंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। समझ आ रहा है? कैफीन बोले कैफीन नॉर्मली क्या करता है इंक्रीजिंग द कॉन्ट्रैक्टाइल पावर ऑफ योर मसल।
जब कॉन्ट्रैक्टाइल पावर बढ़ता है तो अल्टीमेटली क्या होता है, वर्किंग कैपेसिटी बढ़ती है, और वर्किंग कैपेसिटी बढ़ने की वजह से जो वर्किंग एफिशिएंसी है, आपकी वर्क एफिशिएंसी इंक्रीज होती है। सो व्हाई इट इज सो, कॉन्ट्रैक्टाइल पावर क्यों कैसे बढ़ता है कि ये जो कैफीन है नॉर्मली इंक्रीजेस द रिलीज ऑफ कैल्शियम फ्रॉम द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, कैल्शियम का रिलीज बढ़ा देता है, और कैल्शियम का रिलीज जब भी बढ़ता है तो कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ती है। समझ में आ रहा है? तो सिंपली क्या करेगा, कैल्शियम का रिलीज बढ़ा देता है, और जब भी कैल्शियम का रिलीज बढ़ता है तो कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ती है, और कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ने तो आपका जो फंक्शन है वो भी बढ़ता है। इवन एडिशनल वर्क, additional quality of caffeine is that it facilitates the neuromuscular transmission by release of acetylcholine। मतलब क्या है, एसिटाइलकोलिन का रिलीज बढ़ा देता है। अब एसिटाइलकोलिन का रिलीज न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में बढ़ गया तो क्या होगा, कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ेगी। समझ में आ रहा है? एडिशनली ये क्या करता है, एसिटाइलकोलिन का रिलीज भी इंक्रीज करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, आपका कॉन्ट्रैक्टिलिटी अफेक्ट होती है। सेंट्रल इफेक्ट, इफ यू सी द सेंट्रल इफेक्ट, सो इट ओवरकम द फटीग। सेंट्रल इफेक्ट ऑफ कैफीन, अगर आप सेंट्रल इफेक्ट देखते हो तो फटीग को ओवरकम करता है और मस्कुलर वर्क इंक्रीज करता है। फटीग को ओवरकम करता है, मस्कुलर जो वर्क है वो इंक्रीज होता है। इवन डायफ्राम कॉन्ट्रैक्टिलिटी इज इंक्रीज, जो डायफ्राम होता है, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्टिलिटी भी इंक्रीज होता है, जिससे आपकी रेस्पिरेशन इंप्रूव। गॉट इट? समझ में आ रहा है? इफेक्ट ऑन स्केलेटल मसल, ओवरऑल इफेक्ट वी कैन कंसीडर एज इंक्रीज द कॉन्ट्रैक्टिलिटी पावर। ये क्या करता है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी पावर को इंक्रीज करता है। सो योर मस्कुलर वर्क इज इंक्रीजेस, जिसकी वजह से आपकी मस्कुलर काम करने की जो पावर होती है वो इंक्रीज हो जाती है। ओके, सो इन दिस वे वी कैन एक्सप्लेन इफेक्ट ऑफ theophylline caffeine on skeletal muscle. Now next important effect on stomach. स्टमक पे इफेक्ट क्या होता है कि नॉर्मली व्हाट पे रहता है, इट इंक्रीजेस द एसिड एंड पेप्सिन सिक्रीशन। ये जो ड्रग है कैफीन बोलो या, तो ये क्या करते हैं, एसिड और पेप्सिन सिक्रीशन ज्यादा करते हैं। इवन इफ यू आर गिविंग पैरेंटल सॉल्यूशन पैरेंटल ड्रग, इवन आप पैरेंटली भी इंजेक्ट कर रहे हो ड्रग, तो क्या होगा, एसिड का पेप्सिन का ज्यादा सिक्रीशन होगा, और इनका सिक्रीशन होने की वजह से क्या होगा, गैस्ट्रिक इरिटेशन इज देयर। So this drug is gastric irritant. You can consider as a even caffeine is a gastric irritant. ये क्या करता है, आपके GI tract को irritate करते हैं, so that's why we can call as a gastric irritant. Why it is so? क्यों irritant को बोल रहे हैं इसको? Because acid secretion is increases. ये क्या करता है, acid secretion increase करता है, जिसकी वजह से हम लोग इसको consider करते हैं gastric irritant. Now next one, action on metabolism. Next point is action on metabolism. Metabolism पे इफेक्ट क्या होता है, नॉर्मली दिस ड्रग और दिस मिथाइलxanthine डेरिवेटिव्स नॉर्मली इंक्रीज द BMR, बेसल मेटाबॉलिक रेट को इंक्रीज करते हैं, एज वेल एज फ्री फैटी एसिड लेवल इन योर ब्लड। Why it is so? Because these drug normally induces the release of catecholamine. जो कैटेकोलामाइन है, जो आपका BMR इंक्रीज हो रहा है या फिर फ्री फैटी एसिड इंक्रीज हो रहा है, why it is so? Because of कैटेकोलामाइन का रिलीज। ये ड्रग क्या करते हैं, कैटेकोलामाइन, एपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामाइन, ये सब जितने भी चीजें हैं वो कैटेकोलामाइन में होती है, सेरोटोनिन, तो इनका रिलीज को इंक्रीज करते हैं, जिसकी वजह से आपका ये चीजें इंक्रीज होती है। समझ में आ रहा है? BMR और free fatty acid. Now next one, action on your mast cell and inflammatory cell. Next one is action on your mast cell and inflammatory cell. So caffeine and theophylline normally stabilize the mast cell और decrease the release of mediator. जो mediator होते हैं उनका रिलीज नॉर्मली जो मास्ट सेल होता है, मास्ट सेल का डीग्रानुलेशन के बाद हिस्टामाइन, अदर मेडिएटर एंड साइटोकाइनेस, इनका रिलीज होता है, तो दैट रिलीज इज डिक्रीजेस। ये जो आपका कैफीन और थियोफाइलिन है, तो ये क्या करता है, ये मेडिएटर का रिलीज अफेक्ट इनिबिट करता है, रिड्यूस करता है। तो हम लोगों ने पहले ही देख लिया, अगर हिस्टामाइन या साइटोकाइनेस ये चीजें रिलीज हो रही है, सो उससे क्या होता है, ब्रोंकियल कंस्ट्रिक्शन होता है। समझ में आ रहा है? नॉर्मली जो मेडिएटर होते हैं, हिस्टामाइन, इफ यू कंसीडर हिस्टामाइन, अगर आप हिस्टामाइन को कंसीडर करोगे या आप अदर आई मेडिएटर को कंसीडर करोगे, तो ये जो मेडिएटर है, ये मेडिएटर ब्रोंकियल कंस्ट्रिक्शन करेंगे, और अगर ब्रोंकियल कंस्ट्रिक्शन करेंगे तो क्या होगा,
रेस्पिरेशन बिकम डिफिकल्ट, रेस्पिरेशन क्या हो जाती है, डिफिकल्ट हो जाती है। दैट्स व्हाई दिस ड्रग इज स्टेबलाइजिंग दिस थिंग, मतलब क्या होता है, हिस्टामाइन का रिलीज या अदर मेडिएटर का रिलीज इनहिबिट करता है, रिड्यूस करता है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली वहां ब्रोंकियल डायलेशन होता है और क्या होता है, your respiration become easy. Got it? So in this one we will explain the pharmacological actions of methylxanthine. Pharmacological action of methylxanthine. Exactly mechanism of action क्या होता है कि normally first mechanism of action, तो पहला mechanism of action है normally it releases the calcium from sarcoplasmic reticulum. Especially your skeletal muscle और यहाँ ये क्या करता है, कैल्शियम का रिलीज इंक्रीज कर देता है। कहाँ से, जो आपके सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम और सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम का रिलीज इंक्रीज कर देता है, स्पेशली स्केलेटल मसल और हार्ट। तो यहाँ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम का रिलीज बढ़ जाएगा तो क्या होगा, हार्ट की मायोकार्डियल मसल्स की कॉन्ट्रैक्टिलिटी इंक्रीज होगी एज वेल एज कॉन्ट्रैक्टाइल पावर ऑफ योर मसल्स। समझ में आ रहा है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्या है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, इट इंक्रीजेस द कैल्शियम रिलीज, कैल्शियम रिलीज इंक्रीज करता है कहां से, फ्रॉम योर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो आपका सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वहां से कैल्शियम का रिलीज इंक्रीज कर देगा। और जब भी कैल्शियम का रिलीज बढ़ गया ओके तो अल्टीमेटली क्या होगा, फोर्स ऑफ मायोकार्डियल मसल्स, जो मायोकार्डियल मसल्स जो है आपके, तो मायोकार्डियल मसल्स का फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन अल्टीमेटली इंक्रीज होगा। इफ योर फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मायोकार्डियल मसल इज इंक्रीजेस सो इट विल stimulate your heart or your systolic blood pressure, the other thing is increases. Second, next important thing, it also increasing the releasing calcium release from skeletal muscle. Skeletal muscle में भी sarcoplasmic reticulum से कैल्शियम का रिलीज बढ़ा देता है, तो कॉन्ट्रैक्टिलिटी पावर बढ़ जाती है मसल्स की। और इस तरह से पहला मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, ये कैल्शियम का रिलीज बढ़ाता है, इंक्रीजेस द रिलीज ऑफ कैल्शियम फ्रॉम सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम स्पेशली skeletal muscle or heart. Next important thing, it inhibit phosphodiesterase enzyme. It mainly inhibit phosphodiesterase enzyme. Due to inhibition of this phosphodiesterase enzyme, your level of cyclic nucleotide is decreased. Normally क्या होता है, ये phosphodiesterase enzyme को inhibit करता है, जिसकी वजह से cyclic nucleotide है उसका concentration reduce होता है। See, let me discuss this mechanism of action. Normally what will happen, ATP का breakdown normally किसमें होता है, cyclic AMP। Normally क्या होता है, ATP is converted into CMP level with the help of adenylyl cyclase. Adenylyl cyclase जो होता है enzyme, adenylyl cyclase का रोल क्या होगा, ATP का कन्वर्जन करता है, ब्रेकडाउन करता है CMP लेवल, और जब CMP लेवल बढ़ता है तो अल्टीमेटली वेसोडाइलेशन होता है। लेकिन CMP इज ब्रेकडाउन इनटू, CMP का ब्रेकडाउन किसमें होता है, into AMP with the help of phosphodiesterase enzyme. With the help of phosphodiesterase enzyme, this enzyme is responsible. तो ultimately आपका जो CMP लेवल है, CMP लेवल रिड्यूसेस और किसका लेवल बढ़ता है, AMP, और AMP का लेवल बढ़ा तो ब्रोंकोकंस्ट्रिक्शन होगा। और नॉर्मली व्हेन यू आर गेटिंग दिस थियोफाइलिन, so this your CMP is not converted into AMP with the inhibition of phosphodiesterase enzyme. थियोफाइलिन क्या करता है, इसको इनहिबिट कर देता है। अगर इसको इनहिबिट कर दिया तो अल्टीमेटली क्या पड़ेगा, CMP लेवल बढ़ पड़ेगा। और हमको पता है जब भी CMP लेवल बढ़ता है तो क्या होता है, रिलैक्सेशन होता है ब्रांकियल मसल्स का, और ये CMP लेवल इनहिबिट करता है मास्ट सेल के डिग्रैनुलेशन को और रिलीज ऑफ हिस्टामाइन। समझ में आ रहा है, नॉर्मली क्या होता है कि ATP जो होता है, ATP का ब्रेकडाउन किसमें होता है, CMP में बाय एडिनाइल साइक्लेज विद द हेल्प ऑफ एडिनाइल साइक्लेज। एडिनाइल साइक्लेज क्या करता है, ATP का ब्रेकडाउन करता है विद CMP लेवल। तो बॉडी में CMP लेवल तो होता है, लेकिन CMP का ब्रेकडाउन किसमें होता है, AMP, 5-AMP विद द हेल्प ऑफ phosphodiesterase enzyme। तो नॉर्मली अगर आपने थियोफाइलिन यूज किया तो थियोफाइलिन क्या करेगा, इट इनहिबिट phosphodiesterase enzyme। तो आपका जो CMP है वो ब्रेकडाउन नहीं होगा किसमें, 5-AMP में। AMP क्या क्या रोल क्या है कि न्यूक्लियोटाइड का ब्रेकडाउन हो गया तो ब्रोंकोकंस्ट्रिक्शन होगा। लेकिन अगर CMP लेवल बढ़ेगा, समझ में आ रहा है, यहाँ पर क्या बढ़ रहा है, CMP लेवल बढ़ रहा है बॉडी में, और CMP लेवल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्रोंकियल डायलेशन ना, तो ब्रोंकियल डायलेशन करता है। सिमिलरली
जीडीपी का ब्रेकडाउन होता है सीजीएमपी लेवल में मिलता है तो साइक्लेज और दिस सीजीएमपी इज ब्रेकडाउन इनटू 5एमपी विद द हेल्प ऑफ सेम एंजाइम दैट इज फॉस्फोडाइस्टेरेस एंजाइम। लेकिन आपने अगर थियोफाइलिन यूरिक एसिड है तो सीजीएमपी लेवल इज इंक्रीजेस। ओके, तो सीएमपी का लेवल बॉडी में अगर ज्यादा रहा तो ब्रोंकियल डायलेशन होगा और ब्रोंकियल डायलेशन के साथ साथ हिस्टामाइन का रिलीज भी रिड्यूस होगा। गॉट इट? सो इन दिस वे वी कैन एक्सप्लेन द mechanism. Now last mechanism block the adenosine receptor. Adenosine receptor को भी block करता है and adenosine normally found in your CNS, CNS and other body organ. जो adenosine होता है उसका रोल क्या होता है? It will be responsible for bronchial constriction. adenosine क्या करता है? Bronchial constriction के लिए responsible होता है as well as it will be responsible for vessel dilation, depress cardiac pressure and inhibit gastric secretion. So it shows the opposite effect. ये adenosine receptor को ब्लॉक करता है और मेन क्या है? ये bronchial adenosine क्या है? ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन करता है। तो जब ये रिसेप्टर ब्लॉक हो जाते हैं तो अल्टीमेटली डायलेशन होगा। इन दिस वी कैन एक्सप्लेन द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ थियोफाइलिन और मिथाइलिन।